बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम दोस्तों को यूट्यूब चैनल बाबर ऑटो में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि होंडा CG125 में अक्सर ये प्रॉब्लम आती है, अक्सर बेशतर, कि जैसे गेयर लगा के बाइक को उठाते हैं तो एक घड़च करके आवाज़ आती है, उसके बाद फिर आवाज़ ख़त्म हो जाती है। हल्की सी जैसे बाइक को उठाते हैं, स्पीड ब्रेकर वगैरह आ जाए तो उस टाइम पे उठाते हुए अगर थर्ड गियर में तो उसको सेकंड गियर में ला के उसको जैसे ही हल्के से पिकअप से उठाते हैं तो एक खड़ करके आवाज़ आएगी, उसके बाद वो आवाज़ बंद हो जाती है। सिर्फ उठाते टाइम बाइक को जब उठाते हैं तो हमें उस टाइम पे आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ किस चीज़ की होती है, बहुत ही आसान है। वीडियो पूरी देखें, बिना स्किप किए, ताकि आपको अच्छे समझ आ जाए। और हमारे नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो दोस्तों, टाइम को बचाते हुए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जी तो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं मेरे पास एक होंडा CG125, ये 2019 का 12वां महीना तकरीबन समझो, मीन्स का 2020 मॉडल आ गया है। तो ये 2020 मॉडल के अंदर ये आवाज़ एक आ रही है, आपको मैं अभी दिखा देता हूँ कि आवाज़ है किस चीज़ की। तो ये हमने क्लच कवर जो है इसका दोस्तों वो खोल दिया है, मुकम्मल क्लच कवर जो है हमने निकाल लिया बाहर, और इसका जो बक्सा है ये भी हमने बाहर निकाल लिया। और ये आवाज़ है कहाँ पर और किस चीज़ की आवाज़ है, ये भी आप दोस्तों से शेयर करेंगे। तो पहले दोस्तों एक बात मैं यहाँ पर आप सब दोस्तों से शेयर करना चाहूँगा कि अक्सर क्या होता है कि हम क्लच प्लेट भी डाल देते हैं, बक्सा भी लगा देते हैं, बक्सा भी चेंज कर देते हैं, सब कुछ कर देते हैं, लेकिन फिर भी जो है एक रोने जैसी आवाज़ नहीं जाती, जो कि बाइक के गेयरों के अंदर एक क्लच जैसे छोड़ते हैं, एक रोने जैसी भी आवाज़ आती है। तो उसके लिए जब आप ये बक्सा वगैरह सब बाहर निकाल लें, डिसम्बल कर लें, तो बक्सा भी लाजमी चेक करें, लेकिन इसका जो बुश है दोस्तों ये भी चेक करें। ये शाफ्ट का, ये बक्से की शाफट है, इसका भी बुश जो है लाजमी चेक करें। ये जो बक्से की शाफट है दोस्तों, इसके अंदर ये चेक करें कि आप ये प्ले तो नहीं है। ये वाली जो प्ले है दोस्तों आगे पीछे की, ये प्ले होगी, लेकिन जो इसकी लेफ़्ट राइट वाली जो प्ले है ये प्ले नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से आप चेक करें। तो इसके अंदर बुश के अंदर दोस्तों ना ऊपर नीचे की ना लेफ़्ट राइट की ये प्ले होनी नहीं चाहिए, अप डाउन की भी नहीं होनी चाहिए। सिर्फ ये अंदर बाहर की चाल है दोस्तों ये होनी चाहिए हल्की सी। अगर ये नहीं होगी तो हमारा जो क्लच है वो सही से प्रॉपर काम नहीं करेगा, और गेयर जो है वो थोड़े से जो है गेयर मुश्किल से निकलेंगे, गेयर थोड़े से फंसेंगे। तो इसको लाजमी चेक कर लें। अब चलते हैं अपने उस मेन टॉपिक की तरफ। क्लच से बाइक को उठाने में एक आवाज़ आती है, घड़च करके आवाज़ आती है, उसके बाद वो आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तीसरे चौथे गियर में जा रहे हैं और आगे अचानक से एक स्पीड ब्रेकर आ जाता है, तो हम बाइक को स्लो करते हैं। स्लो करके जब बाइक को उठाते हैं तो उस टाइम पर घड़च करके आवाज़ आएगी, उसके बाद वो आवाज़ बंद हो जाएगी। ये अक्सर औकात होंडा 125 के अंदर ये फॉल्ट आ जाता है। उसके लिए सबसे पहले आप ये चेक कर लें कि इसका बक्से कि जहाँ पर प्लेटें चलती हैं, क्लच प्लेटें, तो ये जगह तो नहीं कट गई। तो दोस्तों ये बिल्कुल ये जगह कटी हुई है यहाँ से, ठीक है। अभी हमने ये हमारे दोस्तों तौसीफ भाई हैं, ये उनकी बाइक है, हमारे सब्सक्राइबर भी हैं और माशाल्लाह बहुत प्यारे दोस्त भी हैं। तो ये क्लच प्लेटें हैं और ये हाउसिंग उन्होंने चेंज कराई है, जिसके बाद ये आवाज़ ज़्यादा बढ़ गई। अब ये देखें, ये किरोन लिफान की क्लच प्लेटें, किरोन लिफान की हाउसिंग इसके अंदर मुकम्मल उन्होंने जो है वो चेंज करा दी है। यह ओरिजिनल सील्ड थी बाइक, तो इसको खुलवा के जब उन्होंने ये चेंज करवाई है क्लच प्लेटें वगैरह, तो ये उन भाई ने जब चेंज करवाई है तो हमारे जो मैकेनिक भाई हैं उन्होंने ये सब चाइना का इसके अंदर डाल दिया है, लेकिन चाइना इसके अंदर मैच नहीं होता, जिसकी वजह से प्लेटों के अंदर गैप आ जाता है। और बक्सा भी जो है दोस्तों वो भी कटा हुआ है। अब बक्से के अंदर भी इसके अंदर देखें काफ़ी सारी प्ले हैं। ये जो प्ले आ जाती है दोस्तों, इसकी वजह से बक्से के अंदर ये जो प्ले आ जाती है, इसकी वजह से बक्सा जो है वो आवाज़ करता है, खर कर के आवाज़ मारता है, जिसकी वजह से यहाँ से प्लेटों को जो है वो प्रॉपर जो है वो खोल नहीं पाता। तो इस वजह से हम इसके अंदर क्लच प्लेटें भी चेंज करेंगे, ये बक्सा भी चेंज करेंगे। क्लच बक्सा इसका अपना ओरिजिनल जेन्युइन है दोस्तों, FCC कंपनी का, इसका अपना एटलस का FCC है, जेन्युइन है। तो हमने भी दोबारा इसके अंदर ओरिजिनल FCC ही इस्तेमाल करना है, और इंशाल्लाह मुकम्मल क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेटें, हाउसिंग, क्लच बक्सा सब मुकम्मल FCC जापानी इसके अंदर न्यू इंस्टॉल करेंगे। बस ये FCC का क्लच बक्सा हमारे पास मौजूद है, ये आप देख सकते हैं, FCC ओरिजिनल जापान जेन्युइन बक्सा इसका अपना FCC का मुकम्मल है ये। अब इसको खोलेंगे सबसे पहले। जी दोस्तों, अब ये देख सकते हैं, ये मुकम्मल हाउसिंग FCC, इसके हर जगह पे मोनोग्राम है। ये मुकम्मल हाउसिंग है। हाउसिंग के अंदर भी इसकी जो बेरिंग वाली जो टिकली है, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं FCC की स्टैम्प मौजूद है। यहाँ पर भी FCC है, और हाउसिंग को बाहर निकालेंगे इसको, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दोस्तों, बक्से के अंदर भी
इसका अपना जो मार्क है FCC का वो भी मौजूद है। देखिए यहाँ पर भी FCC, बक्से के अंदर भी FCC लिखा हुआ मौजूद है। तो यह ओरिजिनल FCC है दोस्तों। इसकी ये पहचान है कि ये बिल्कुल जेन्युइन ओरिजिनल और जेन्युइन FCC है। इसके अंदर हमारे को एक बक्से के अंदर लॉक वाशर मिल जाती है जो हमने यहाँ फिट करनी है, और ये मुकम्मल FCC की क्लच प्लेट है दोस्तों। FCC की होर्डिंग है, और होर्डिंग के अंदर भी दोस्तों अंदर इसके मार्क लगा हुआ है। यहाँ पर मैं आपको दिखा सकूँ तो ये अंदर FCC का मोनोग्राम है। अगर मैं टिकली खोलूँ तो साफ वाज़ेह नज़र आ जाएगा, और टिकली के ऊपर भी FCC का मोनोग्राम जो है दोस्तों ये लगा हुआ है। और ये जो है तकरीबन मुकम्मल बक्सा 7-7.5 हज़ार रुपये तकरीबन इसकी कॉस्ट है मुकम्मल बक्से की। और ये आप इसके अंदर बिठाएंगे और आप ये चेक करेंगे कि इसके अंदर दोस्तों बिल्कुल भी प्ले नहीं है। अब इसको ऐसे घुमा के हम चेक करें तो बिल्कुल ज़रा सी भी प्ले नहीं है। माइनर सी होती है, बिल्कुल माइनर सी, उसको क्लेजिंग बोलते हैं, और वो ऑयल की क्लेजिंग होती है, क्योंकि ऑयल इसके अंदर जब चलता है तो ऑयल को भी पास होने के अंदर मामूली सी क्लेजिंग चाहिए होती है, तो ऑयल की क्लेजिंग होती है। बाकी इसके अंदर जो ओरिजिनल जो इसके अंदर जो एक प्ले आ जाती है जिसकी वजह से बक्सा आवाज़ करता है दोस्तों, वो चीज़ नहीं है। अब इसको हम साइड पर रखेंगे FCC वाले बक्से को, इसके अपने ओरिजिनल को, और जो इसका अपना जेन्युइन जो बक्सा पुराना जो निकला है इसके अंदर ये साइड वाली भी प्ले है, ये वाली भी प्ले, रबड़ों वाली भी, ये भी कट चुका है। और इसको मैं हाल फिलहाल अभी आरदी प्लेटें आपको यहाँ पर बिठा के आपको दिखा देता हूँ कि इसके अंदर कितनी प्ले है और उसके अंदर कितनी प्ले है। तो इसका पुराना बक्सा है जो हमने इसके अंदर से चेंज किया है, निकाला बाहर, ये बिल्कुल कट चुका है, रबड़े वगैरह भी। और अब इसको होर्डिंग को हमने पुरानी वाली को कंप्लीट कर दिया, क्रोलिफान वाली को, सिर्फ आपको समझाने के लिए, दिखाने के लिए। अब इसको हमने बिठाया है, और अब ये देखें, ये इसके अंदर ये प्ले है, ठीक है। अब ये जो प्ले है, ये देखें, अब ये जो प्ले है दोस्तों ये आवाज़ करेगी, और ये जो है क्लच से उठाने के अंदर जो एक झटका जो वाइब्रेशन मारती है बाइक, घर करके एक आवाज़ मारने के बाद जो आवाज़ बंद हो जाती है, वो इसी चीज़ की होती है। अब हम इसको FCC वाले बक्से को इसके अंदर फिट करेंगे। इसको हम साइड पर रख देते हैं। तो दोस्तों ये अब ओरिजिनल जो नया बक्सा है इसको हम फिट करेंगे। सबसे पहले इसको क्लच बक्से को बिठाएंगे। अब इसको इस तरीके से बिठा के ये भी चेक कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। ये बिल्कुल इसके अंदर प्ले नहीं है, बिल्कुल माइनर सी प्ले इसके अंदर किसी भी चीज़ की। अब ये देख लें, ये भी बिल्कुल प्ले नहीं है, यहाँ पर भी प्ले नहीं है, और यहाँ पर भी प्ले नहीं है। ये इसको हम यहाँ पर जब क्लच का इसका कुप्पा लगेगा, टाइट होगा, तो इसकी ये माइनर सी प्ले है जो ऑयल की होती है, बाकी इसकी प्ले बिल्कुल बंद हो चुकी है। तो इसके अंदर अब कोई भी प्ले नहीं है। इसके बाद इसकी एक लॉक वाशर होती है बक्से की, ये बिठाएँगे। इसको इस तरह बिठाने के बाद हल्का सा इसको घुमा देंगे ताकि ये लॉक हो जाए। उसके बाद फिर इसकी जो होर्डिंग है कंप्लीट वाली, ये बिठाएंगे इसके अंदर। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि बिल्कुल हमारी ये बिल्कुल फिक्स होकर बैठी है। अब ये आवाज़ इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं है, यह हमारा बिल्कुल फिक्स्ड, एकदम फिक्स होके बैठ गया है बक्सा। प्लेटें भी इसके अंदर बिल्कुल होर्डिंग वगैरह बिल्कुल फिक्स होके बैठी हैं, इसके अंदर ज़रा सी भी प्ले नहीं है, ज़रा सी भी, बिल्कुल फिक्स है। अब ये वाली जो प्ले है दोस्तों, ये गरारी यहाँ से जो है शाफ्ट के अंदर ग्रुप ढीले हल्के से, जब इसको हम टाइट कर देंगे यहाँ पर कुप्पे को, तो ये देखें ये बिल्कुल माइनर सी प्ले है। बाकी ये प्ले होनी चाहिए माइनर से, अगर ये प्ले माइनर सी नहीं होगी तो भी ये बक्सा आवाज़ करेगा हमारा। लेकिन जो मेन जो फॉल्ट था, मेन जो इशू था वो ये था। अब ये वाली जो प्लेटें यहाँ से बिल्कुल टाइट हो चुकी है, मल फिट कर दिया, लेकिन फिर भी हम इसको एक दफ़ा चेक कर लेंगे, तसल्ली कर लेंगे कि ये बोल्ट फुल टाइट है। अब इसका जो है दोस्तों अंदर यहाँ पे एक लॉक लगेगा, तो इंशाल्लाह अब इसको लॉक को भी लगाएंगे, कुप्पा वगैरह भी लगाएंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। और हमारा जो मेन जो इशू था कि जो घर घर की आवाज़ आती थी, जो बाइक को स्लो में उठाने के बाद, मुकम्मल हमारा जो है वो मसला हल हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।